हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ईगल आयुर्वेदा पर। दोस्तों, आज आपको सर्दी, खांसी और गले में संक्रमण से तुरंत कैसे छुटकारा मिलेगा जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। बने रहे आप वीडियो पर, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर हमेशा इसी तरह की नई नई जानकारी मिलती रहेगी। दोस्तों, खांसी, सर्दी और श्वसन पथ के संक्रमण से छुटकारा दिलाने के लिए बांसा कफ सिरप बेहद फायदेमंद है। दोस्तों, यह सिरप एक आयुर्वेदिक सिरप है। बांसा सिरप में कई तरह के जड़ी बूटी को समाहित करके तैयार किया गया है, जिससे हमारे स्वास्थ्य को नुकसान नहीं होता है। यह बांसा सिरप प्रभावी ढंग से सर्दी, खांसी और श्वास नली के संक्रमण से लड़ता है और हमारे स्वास्थ्य को सुरक्षित रखता है। दोस्तों, अगर आपको लगातार खांसी और सर्दी जुकाम की समस्या रहती है तब आप बांसा कफ सिरप का सेवन जरूर करें। आपको इस सिरप से बेहद लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों, आप इस सिरप को दिन में 3 बार 10-10 ml की मात्रा में सेवन कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए नज़दीकी चिकित्सक से संपर्क करें। दोस्तों, बांसा कफ सिरप आपको नज़दीकी मेडिकल स्टोर से या फिर ऑनलाइन ऑर्डर से प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, आपको इस सिरप के उपयोग से कुछ सावधानियां बरतनी होगी, जैसे कि गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताएं इस सिरप का सेवन चिकित्सक के सलाह पर करें। अन्य किसी गंभीर बीमारी से ग्रस्त रोगी इस सिरप का सेवन चिकित्सक के सलाह से करें। दोस्तों, आप इस सिरप का सेवन करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि यह बांसा सिरप आपको कैसा लगा। दोस्तों, आपको वीडियो में बताई गई सिरप की जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर भी करें, ताकि जानकारी दूसरे भाई बहनों को मिल सके। मिलते हैं आपसे इसी तरह की नई वीडियो के साथ में।